मालूम कर लोगे, हरगिज नहीं फिर तुम्हें जल्द ही इसका इल्म हो जाएगा, हरगिज नहीं अगर तुम यकीनी तौर पर जान लो तो बेशक तुम जहन्नम अपनी आंखों से देख लोगे और तुम उसे यकीन की आंख से देख लोगे। फिर इस दिन तुम्हें जरूर भी जरूर उन नेमतों का सवाल किया जाएगा जो तुम्हें दुनिया में अदा की गई। तो आखिर दवाना साजगार नहीं है, तो काश हम सब उस हिसाब से अगर दिलचस्पी ले लें मेरे ख्याल से अच्छा होगा। मैं इबादुर रहमान, मैं अहले जुबान नहीं हूँ, फिर भी मैं कोशिश करूँगा उर्दू में ही बोलने की। आई लव उर्दू। दुनिया में जितनी सॉफ्ट और स्वीट लैंग्वेज है उसमें से एक उर्दू है। जैसे कानों में कोई शहद घुल गया हो, जैसे कानों में कोई शहद घुल गया हो, वो कौन था जो उर्दू घुल गया। सदरे जीवों का खसूसी मेहमान और दिगर मेहमान ने कहा, और सर सैयद के चमन के रखवालों और दीवानों, सबसे पहले मैं डॉक्टर सर सैयद अहमद खान की खराज अकीदत पेश करता हूँ। 202 साल जन्मदिन के मौके पर मैं सब अली बिरादरी को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रुती है, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रुती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दिलावर। आज जिस रुमान पे मुझे बोलना है वो बहुत ही इंटरनल इंफॉर्मेटिव और बहुत ही कारगर है रहनुमाई के एतबार से। इस रुमान ने सिर्फ मुसलमानों को नहीं पूरे बने हुए इंसान को रहनुमाई की है और करेंगे। हम सबको पता है हजारों साल की जमाना जाहिलियत के बाद अल्लाह ताला ने महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दीन के साथ नबूवत अता की, और सबसे पहले जो आयत कुरान में नाज़िल हुई, अस्सलाम वालेकुम। May I have your attention please? I am speaking on very important topic. Please can you maintain some silence for few minutes? Thank you.
Good evening, dear brothers and sisters. Assalamu alaikum. I am Shabina Ali from CPS International. I feel very blessed and a lot of pleasure to come here. And this is my first time attending after 20 years, Sir Sayyid Day. I feel blessed to be here on the auspicious occasion of Sir Sayyid Day, the birth anniversary of the founder of Aligarh Muslim University, Sir Sayyid Ahmed Khan, on October 17th. Sir Sayyid initiated English education and scientific temper among Indians, which made us world citizens. His message was universal, and he devoted his life for education, plurality, and secularism. CPS International, the Center for Peace and Spirituality, as the name suggests, is an organization which aims to promote and reinforce the culture of peace through mind-based spirituality. Non-profit making and non-political in nature, it is engaged in promoting peace and spirituality. Drawing inspiration from the Quran, the preserved word of God, and the Sunnah, the sayings and actions of Prophet Muhammad, may peace be upon him. The center seeks to share the spiritual principle of Islam with the world and to reveal its true face based on peace, tolerance, and coexistence. The center was founded by Maulana Wahiduddin Khan in January 2001. He is an Islamic scholar who has adopted peace, spirituality, and interfaith harmony as a mission of his life. Nationally and internationally awarded for his contribution in world peace, he has been named as the Islamic spiritual ambassador to the world. Well versed in Islamic learning and modern discipline, he has authored more than 200 books on Islam, prophetic wisdom, positivity, peaceful coexistence. And his main focus is to re-engineer our minds towards peaceful coexistence, mutual understanding, and tolerance. Sir Sayyid Ahmed Khan and Maulana Wahiduddin Khan both promoted peace, cultural, peaceful coexistence, mutual understanding, and peaceful coexistence of all communities in India. I conclude hereby that CPS is uniting all peace-loving and spiritual people of the world by every peaceful method to attain its objective. The vision of the CPS is to spread the message of peace to each and every home of the world, to usher in an era of world peace and unity. The goal of CPS is to bring about an intellectual revolution in the individuals. It helps inquisitive minds, intellectuals, and seekers of truth to find the true purpose of life. Please join hands with CPS to bring about this global peace a reality. And God calls to the home of peace. Thank you. As she has said, kya thodi der aap sunna chahenge? मेरा नाम फजल खान है और मैं कैलकटा 17 साल पहले आई. उससे पहले एक और जो हम सबका यहाँ पे एक रिश्ता है कि मैं एक अलीग हूँ
और मैंने यूनिवर्सिटी 1993 में ज्वाइन की और उसके बाद 2001 में मैंने वहाँ से अपनी तालीम मुकम्मल की और मैंने वहाँ से मास्टर्स किया टूरिज्म एडमिनिस्ट्रेशन में। और टूरिज्म मैं क्या चाहूंगी कि थोड़ी सी साइलेंस रखेंगे तो जो इंटरेस्टेड है वो सुनेंगे और जो नहीं इंटरेस्टेड है कोई बात नहीं। हाँ, तो 2001 में मैंने वहाँ से मास्टर्स टूरिज्म एडमिनिस्ट्रेशन किया। उसके बाद मेरी शादी हुई और मैं कैलकटा आ गई। लेकिन जैसे हर अलीग के दिल में कुछ होता है ना कि कुछ करना है, तो वो मेरे पास भी कुछ ख्वाब थे कि मुझे कुछ यहाँ पे करना है और एक कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करना है। इस दिन जो जिंदगी अल्लाह सुबहाना ताला ने हमें बख्शी है उसके थ्रू कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करना है, जिससे मैं इस जो जिंदगी है उससे किसी के दूसरों के लाइफ में कुछ डिफरेंस मेक कर सकूं। तो ये दिल में तमन्ना थी, कुछ ख्वाब थे। बहुत कोशिशों के बाद समझ में आया कि करना क्या है। तो देखते देखते मुझे ये लगा कि हमारे सोसाइटी में सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम औरतों को मजबूत करें, उनको एम्पावर करें। तो तब मुझे समझ में आया कि औरतों को एम्पावर करना मतलब ये नहीं कि उनको बस एजुकेट कर दिया या फिर उनको किसी काम में लगा दिया या वो जॉब करने लगी। उनका मेंटली स्टेबल होना बहुत इम्पोर्टेंट है। दैट डजंट मीन दैट आपको किसी साइकोलॉजिस्ट के पास जाना है या साइकैट्री के करना है या कुछ इस तरह के काम की आपको जरूरत है। नहीं, बिना औरतों की मदद के हम एक मजबूत सोसाइटी नहीं बना सकते। आप में से कौन इस बात पे अग्री करता है? और हाँ, ओके, क्योंकि अभी जब हम लोग आ रहे थे मैंने कहा मर्द जल्दी बूढ़े हो जाते हैं क्योंकि औरतें उन पर बहुत जुल्म करती हैं। क्या ये सही है? जो लेडीज प्लीज डोंट बी ऑफेंडेड। तो ये सोचते सोचते मुझे समझ में आया कि मैं क्या कर सकती हूँ कि मैं दूसरों की जिंदगी में कुछ मीनिंग ऐड करूँ। और तभी मैंने एक प्रोफेशन चूज किया जिसको कहते हैं लाइफ कोचिंग। और मेरे कुछ मेंटर्स हैं जिन्होंने मुझे मेंटर किया। आप आजकल लाइफ कोचिंग के बारे में पढ़ रहे होंगे कि उसमें सिर्फ लोगों के साथ मिलके बैठ के बात करके उनके प्रॉब्लम्स वो खुद सॉल्व करती हैं। हर किसी के पास वो पावर है कि अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें। तो ये करते कैसे हैं हम लोग? मैंने और मेरी फ्रेंड यास्मीन, आई वुड जस्ट शी कैन कम हियर एंड स्टैंड बाय मी, यास्मीन, हम दोनों ने मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन शुरू की, यू टच लाइफ, जिसमें हम विमेन को एम्पावर करते हैं ताकि वो भी दूसरों के पास जाके दूसरों की जिंदगी बदल सके। तो इस तरह से यू टच लाइफ का सिलसिला शुरू हुआ जिसमें हम लोगों को लाइफ कोचिंग करते हैं, स्पेशली विमेन एंड स्टूडेंट्स, समटाइम्स आर ब्रदर्स ऑल्सो। ऐसा नहीं है कि आप परफेक्ट हैं, आपको भी लाइफ कोचिंग की जरूरत होती है। और फिर हम वर्कशॉप करते हैं, कभी छोटे वर्कशॉप, कभी दो दिन के वर्कशॉप। उसके बाद स्टूडेंट्स को हम एम्पावर करते हैं, हम टीचर्स ट्रेनिंग देते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट है ना, लोगों का उनके खुद से एक कनेक्शन बिल्ड करते हैं जो कि अभी ये फास्ट फॉरवर्ड लाइफ में बिल्कुल मिस हो गया है। तो यही कनेक्शन बिल्ड करते करते हम लोग एक जर्नी पे हैं जिसमें हम हर दिन नए नए लोगों से मिलते हैं और अल्लाह के हुक्म से और कुछ कोशिश से वो प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाते हैं। और एक औरत को हम एक मजबूत क्या बोल सकते हैं उसको, मजबूत सिटीजन इंडिया का हम बनाते हैं जो एक सोसाइटी को बहुत अच्छे से बिल्ड कर सकते हैं। ये हमारा विजन है फॉर दिस एंड आई रियली वॉन्ट टू ट्रांसफॉर्म 7,500 लाइफ इन विमेन लाइफ इन नेक्स्ट 5 years। दिस इज माई विजन। एंड सो वी हैव अ ग्रुप यू टच लाइफ एंड इसी के तहत हम लोग वर्कशॉप करते हैं। और अपकमिंग इवेंट है मेरी वर्कशॉप 16th एंड 17th ऑफ नवंबर को जेम्सन इन में, द आर्ट ऑफ सेल्फ मैनेजमेंट। तो आप और वो स्पेशली मैंने विमेन के लिए डिजाइन की है। तो आप अपनी वाइफ को, अपनी बहनों को और अपने फ्रेंड्स को वहां पे रेकमेंड कर सकते हैं, भेज सकते हैं। थैंक यू सो मच। Now I would like to request Dr. Manoj Akhtar to come and speak on report of AU coaching at Howrah School. जैसे अभी लोगों से मिलता है तो एक्चुअली हम लोग एक छोटा सा स्कूल चिटियापाड़ा में रन करते हैं। तो वो अगर एक 6 बच्चों से शुरू किया है स्कूल, अभी करीब 6,000 बच्चे पढ़ते हैं।
और वो बेसिकली अंडर प्रिविलेज बच्चे हैं, तो क्लास नर्सरी से ग्रीन क्लास, और फर्स्ट मतलब पहला तजुर्बा था, तो सब लोगों ने भी कोशिश किया, मुश्किल से दो बच्चे ही निकल पाए। इंशाल्लाह इस साल फिर शुरू हो रहा है और हम लोग इसको मजबूती से आगे बढ़ाएंगे और कोशिश करेंगे कि सर सैयद का जो विजन था वो हर गली और कूचे में पहुँचे। और हम सब भले ही अलीग नहीं हो, लेकिन उनका मिशन इतना बड़ा है कि उस मिशन को हम लोगों को हर जगह पहुंचाना चाहिए। तो इस मकसद को लेकर हम शुक्रगुजार हैं वकार भाई, इस्लाम भाई, शमशाद भाई और पूरे अताउल्ला भाई और जितने भी लोग हैं जो इस ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए हैं, उन सबका क्या, उन लोगों ने हम सब के पीछे खड़े हैं, हम लोगों की मदद कर रहे हैं, तो हम वी आर वेरी ग्रेटफुल। मैं आज स्पीकर बात नहीं करना चाहता हूँ, कुछ थोड़ा सा हटके बात हो जाए। आज के प्रेजेंट सेनरों में जो अभी बात हो रही है एजुकेशन से, जो सर सैयद का सबसे बड़ा मिशन था, और अलहमदुल्ला से हम सारे अलीग क्वालिफाइड हैं, तो मेरा आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि जो जिस मुकाम पे हैं, जिनकी जो भी आमदनी है, वो अपने ऊपर गौर करें और ये देखें कि अपने आमदनी के कुछ परसेंटेज 5-10% अगर वो तालीम के ऊपर खर्च करें, पहले जाती तौर पे अपने बच्चों के ऊपर, अपने बच्चे फारिग हो गए हों तो अपने रिश्तेदार के बच्चों के ऊपर, रिश्तेदार के बच्चे अगर नहीं हैं तो अपने एतराफ के, अपने गांव के, अपने समाज के बच्चों के ऊपर तालीम पे फोकस करें। इसलिए कि आज के दौर में जो सियासी दौर है हिंदुस्तान का, उससे लड़ने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक हमारे पास जो हथियार है वो तालीम ही है, और तालीम से ही इस दौर के सियासी हालात से हम उबर सकते हैं। क्योंकि जब तक हमारे अंदर तालीम नहीं होगी, अपने कौम के बच्चों के अंदर तालीम नहीं होगी, तो फिर हम आज के दौर में किसी भी सूरत पे कहीं स्टैंड नहीं कर पाएंगे। ये एक गलत फहमी है कि मैं अलीगढ़ से फारिग होकर के एक अच्छे मुकाम पे एक अच्छी आमदनी अपने बिजनेस से, अपने कारोबार से, अपने तालीम से, अपने हुनर से, अपने मुलाजमत से हासिल कर रहे हैं, तो इससे अपने आप को दरकिनार ना करें कि मेरी जिम्मेदारी जो कौम की है, जो सर सैयद रहमतुल्लाह अलैह ने जो हमारे ऊपर जिम्मेदारी दी है एजुकेशन मूवमेंट के सिलसिले से, इस पर दरअसल गौर करें। मामून अख्तर साहब एक मामूली एक रूम से एक स्कूल शुरू किए थे और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो 6000 बच्चों को तालीम दे रहे हैं, 300 घरों में वो हर महीने राशन पहुंचा रहे हैं, इनके हेल्थ मिशन से, मेंटल हेल्थ मिशन से हजारों लोगों को टिकिया पड़ा में फायदा हो रहा है। तो एक मामून अख्तर साहब, मैं तो ये कहता हूँ कि ये तो हावड़ा के सर सैयद है, जब ये एक मामूली से इंसान एक रूम से, इनका विजन इतना था कि आज इस मुकाम पे ले आया, अपने विजन के हैसियत से ही, अपने विजन के वजह से ही आज 6000 बच्चे। तो क्या हम यहाँ पे जो 100 लोग पर इकट्ठा हुए हैं सारे क्वालिफाइड हैं, तो हम लोग क्या अपने ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं होती है? क्या हम अपने ऊपर कोई भी एक दो बच्चों को कहीं कफालत करके उनकी तालीम के लिए आगे नहीं बढ़ सकते हैं? तो मेरी यही गुजारिश है कि आप आज घर जाएं और तन्हाई में सोचें कि सर सैयद रहमतुल्लाह के इस मिशन को हमारी जिम्मेदारी क्या है, हम क्या कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं, हम अपने आमदनी का सही मसरफ अपने एजुकेशन में कहां तक कामयाबी से ले जा सकते। शुक्रिया। स्वागत है कि हम लोग यहां पे सर सैयद को सेलिब्रेट करने के लिए इकट्ठा हुए हैं। मेरा नाम डॉक्टर रहमतुल्लाह रहमानी है, मैं CGHS सेंट्रल गवर्नमेंट में एज ए मेडिकल ऑफिसर यहाँ पे काम कर रहा हूँ। जो बात मुझे कहना था माशाल्लाह उस्मान भाई ने और पहले लोगों ने काफी बात उसमें से अर्ज कर लिया। आजकल जो बहुत सारे मौजू चल रहे हैं उसमें कुछ ऐसे मौजू हैं कि बहुत सारे लोग हमारे मायूसी की तरफ जा रहे हैं।
और बहुत सारे लोग जो है जहनी इंतजार के शिकार हो रहे हैं, जिस तरह के माहौल है, जिस तरह की बात हो रही है सोशल मीडिया में, मीडिया में जिस तरह की चीजें आ रही है, इससे लोग परेशान हो रहे हैं। तो मेरे अदना समझ में, क्योंकि मेरे बड़े भाई काफी यहाँ पे तादाद में लोग बैठे हुए हैं और वो लोग मुझसे ज्यादा बेहतर सोच सकते हैं, ज्यादा समझ सकते हैं, ज्यादा उसके लिए लोग काम भी कर रहे हैं, हिकमत अमली भी इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन मेरे जहन में 3 पॉइंट्स हैं, अगर इस पे काम किया जाए, इस पे अमल किया जाए, तो इंशाल्लाह जो हमारा जनरेशन है, जो हमारी आने वाली नस्लें हैं, उन वो जहनी इंतशार से और ये मायूसी से उसमें वो निकल सकती है, उसमें उसको मदद मिल सकता है अगर हम इस पे अमल करेंगे, कोशिश करेंगे। तो मेरा जो उसमें 3 पॉइंट है उसमें यह है कि एक तो सबसे पहला पॉइंट है कि दीन से दूरी की वजह से हम लोग परेशान हो रहे हैं, तो अपने आप को ज्यादा से ज्यादा दीन के करीब करने की कोशिश करें, अपनी जिंदगी में दीन लाने की कोशिश करें। अगर दीन नहीं होगा तो हम इसी तरह जलील और खार होंगे, और अगर दीन आएगा जिंदगी में तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जो है इज्जत भी देंगे, क्योंकि जो मुसलमानों का खास तौर से जो मामला है, अल्लाह ताला ने दुनियावी इज्जत और वकार भी उनके साथ दीन के साथ मतलब रखा है, दीन के साथ शर्त रखा है, तो दीन होना जरूरी है। खासतौर से जब मक्की जिंदगी को हम देखेंगे, हुजूर पैगंबर की जो मक्की जिंदगी है, तो उसमें भी लोग तरह तरह की साजिश बनाते थे, मनसूबे करते थे उनको खत्म करना, लेकिन उन लोगों ने सबर के साथ और इस्तकामत के साथ हिकमत अमली से दावत भी दिया और उसमें डटे भी रहे और उन्होंने जो है उसका मुकाबला किया, तो अल्लाह ताला ने उनकी मदद की, हर एतबार से मदद की। तो आज हमारे ऊपर भी वही हालत है, तो हमको अपना ताल्लुक ज्यादा से ज्यादा दीन पे करना पड़ेगा। दीन से बहुत ज्यादा बेजारी है हमारे नस्लों में और हमारे बच्चों में, उस पर हमको ध्यान देना होगा। दूसरे लाइन की जो मेहनत है, जो पॉइंट है मेरा, वो है तालीम पे, जिसमें उस्मान भाई काफी अच्छा बोले, उन्होंने बता दिया। तालीम में भी एक दो चीजों का ध्यान भी रखना जरूरी है कि अपने बच्चों को ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें कि आईएएस के लिए वो लोग कम्पीट करें, यूपीएससी की तैयारी करें और ज्यादा से ज्यादा आईएएस बने, क्योंकि जो आईएएस होते हैं वही सारे जो पॉलिसी मेकर्स होते हैं वो बनाते हैं, नेता को और लीडर्स को यही लोग चलाते हैं। तो आईएएस होना हमारे इसमें से हमारे बहुत जरूरी है, और अगर आईएएस में प्रॉब्लम है, उसमें दिक्कत है, किसी कुछ कमी है, तो एलएलबी जरूर कराएं। जो दूसरे नंबर का जो कोर्स है मेरे समझ से, मेरे नाकिस राय में, वो एलएलबी है, जिसे मुसलमानों के अंदर बहुत ज्यादा पीछे रहते हैं। खुद मेरा मामला था, जब मैं अलीगढ़ में पढ़ रहा था 10+2 के बाद, मेरा खुद मन था कि मैं एलएलबी करूं, बीएलएलबी शुरू हुआ था 97 में, और एंट्रेंस देने के बाद मैं उसमें फर्स्ट लिस्ट में मेरा नाम भी आ गया, लेकिन मेरे जितने भी घर के लोग थे या उस्ताद थे वहां पे या जो भी सीनियर थे, सबने कहा कि एलएलबी करके क्या करोगे, झूठ बोलोगे, वकील बन के झूठ बोलोगे। तो ये कंसेप्ट हमारा दूर करना होगा कि एलएलबी सिर्फ झूठ बोलने का चीज नहीं है, वकालत का नहीं है, इससे बहुत सारी चीज होती है। आप किसी के लिए खड़े हो सकते हैं, कानूनी लड़ाई लड़ सकते हैं, जब लोगों को सताया जाएगा, उलझाया जाएगा, तो ये वकील जो अच्छे वकील होंगे वही बचा सकता है, और वकील से ही फिर जज बनते हैं। तो वकालत बहुत जरूरी है, आईएएस एक नंबर पर रखना चाहिए, सेकेंड पे वकालत, वकालत का कंपेटिवली आसान है करना और वो ज्यादा लोग कर सकते हैं और उनका खर्चा भी कम है, तो वकील बनाने की कोशिश करें, और बाकी अपना जो है उसके लिए भी तालीम जरूरी है, उसमें भी अपना हिस्सेदारी बढ़ाने की कोशिश करें जो भी चीज है। तीसरी चीज जो हमारा है वो है एक सोशल एक्टिविटीज और पॉलिटिकल एक्टिविटीज। तो पॉलिटिकल जो लोग मान लीजिए किसी जॉब में नहीं है, किसी चीज में नहीं है, तो वो ज्यादा से ज्यादा पॉलिटिकल जो होते हैं उसमें हिस्सा लें, उसमें कोशिश करें कि अपना जुड़ाव हम रखें, किसी भी पार्टी से जुड़े, लेकिन अपना वहां पे अपना प्रेजेंस होना चाहिए, जरूरी है हर पार्टी के अंदर हर लेवल पे अपना प्रेजेंस होना चाहिए। तो इसके लिए लोगों को हिम्मत दें, नौजवानों को खासतौर से हिम्मत दें कि जो कुछ नहीं कर रहे कम से कम पॉलिटिक्स करें, और कोई पॉलिटिक्स में जाए तो हमारा ये भी नजरिया हो कि हम उसको क्रिटिसाइज नहीं करें, तनकीद नहीं करें खामा खा में, चाहे वो किसी पार्टी को ज्वाइन करें, चाहे वो पार्टी हमको पसंद हो या ना पसंद हो, क्योंकि जब अल्लाह ताला ने मुकद्दर में किसी को लिख दिया है कि वो हमारे ऊपर हुकूमत करेगा, तो अगर हमारे लोग उसमें रहेंगे तो हो सकता है कि उसके नुकसान कम से कम हो। इसलिए कोई भी पार्टी ज्वाइन कर रहा हो तो उसको हिम्मत देना चाहिए, होगा ठीक है तुम ज्वाइन करो, हम तुम्हारे साथ करना चाहिए। सामाजिक लेवल पे हमारा ताल्लुक हर कौम के लोगों से होना चाहिए, क्योंकि ये देखा गया है कि जहाँ पे सामाजिक तौर से लोग एक दूसरे घुले मिले रहते हैं वहाँ पे नुकसान बहुत कम नहीं होने का चांस नहीं होता है, नुकसान नहीं होता है। जब लोग आइसोलेटेड रहते हैं तो ज्यादा परेशानी होती है, तो हम लोग जो हर सामाजिक चीज में जो हमारे जो दरादरान वतन है उनको अपने इसमें हर चीज में, फंक्शन में, शादी में और कोई भी चीज में उसके ज्यादा से ज्यादा शामिल करने की कोशिश करें, इससे मेलजोल बढ़ेगी तो गलतफहमी दूर होगी।
मेलजोल नहीं होगी तो गलत फहमियां पैदा होगी। जो दूसरी कुवतें हैं उनको जो है ज्यादा मौका मिलता है गलत फहमी और लोगों को भड़काने का, तो उसके लिए कोशिश करना चाहिए कि हमारा मेलजोल बहुत ही अच्छा हो, मजबूत हो, एक दूसरे के यहाँ आना जाना, खाना पीना हर चीज में शामिल होना चाहिए। बस यही मेरा 3 पॉइंट था, इसके साथ मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। अल्लाह हाफिज। I work as a coordinator for Saifi Hall and I am a research guide for a private university. So, कुछ observations मेरे which I would request, we as Alis, if we can be the torch bearers, we take pride to be Aligarians. हम लोग बहुत फखर करते हैं कि हम लोग Alis हैं, सर सैयद के बताए हुए रास्ते पे चलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये होता है कि हम अलीग्स तो है, डिग्री हमारे पास है, सर्टिफिकेट हमारे पास है, वो सर्टिफिकेट कहीं फाइल के अंदर छुपा रखा है, हमारे सर्विस में जरूरत आता है तो हम यूज करते हैं, कभी अलीगढ़ को याद कर लिया और एक दिन तराना गा लिया, साल में अलीग्स हो गए। हमें हमारी जिम्मेदारी सिर्फ ये नहीं है कि हम अपने कॉम में सिर्फ अलीगेरियंस को ही मदद करें। दो चीज हम समझते हैं, पहली बात है कि हमारे पास अल्लाह के रहमत से पैसा है, ऐसा नहीं कि हमारे पास पैसा नहीं है। जो पैसा हमारे पास है, साल में एक बार जब रमजान का महीना आता है, क्योंकि जकात देना फर्ज है तो जकात के हिस्से का जो पैसा होता है वो हम निकालते हैं और खूब खर्च करते हैं, बड़े फख्र से बोलते हैं मैंने उस स्कूल में डोनेट किया, मैंने कॉलेज में डोनेट किया, मैंने ऑर्फनेज में डोनेट किया। ये मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन और फीलिंग है कि जकात का पैसा तो मेरा है ही नहीं, वो तो किसी और के हिस्से का है, तो उसमें फख्र की क्या बात। लेकिन उसके अलावा जब वो जकात फंड खत्म हो जाता है, हम अपनी जो कमाई अपने शेयर में से देने के टाइम तंगी करते हैं। Fortunately, I am working with children from the KG till the PG level and above that. बहुत तकलीफ होती है देख के कि हमारे बहुत सारे बच्चे जरूरतमंद हैं, लेकिन जब हम लोगों के पास जाते हैं तो उन्होंने वो कहते हैं मैंने तो वहां वो स्कूल में दे दिया, वो हॉस्पिटल में दे दिया, मेरे पास नहीं है। आप जो कमा रहे हैं, आपका जो पैसा है, अगर आप उसमें से दे सकते तब हम समझेंगे इट्स योर क्रेडिट, तब आपका दिल बड़ा है, तब आप अलीग है। सर सैयद ने बहुत तकलीफ से, बहुत मेहनत मशक्कत, बहुत जिल्लत उठा के हमें इस मकाम तक पहुंचाया है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं? एजुकेशन इज बिहेवियरल चेंजेस। हम खुद एक साथ नहीं हो सकते, हम खुद इतने डिवाइडेड हैं। एक गलती कोई करता है तो फौरन उस पर फिंगर पॉइंट आउट करते हैं, कोई कुछ कहता है तो इतनी बुरी लग जाती है कि फिर ग्रुप छोड़ देते हैं, मिलना छोड़ देते हैं, मीटिंग्स में नहीं आते हैं, कई बातें होती है। सिर्फ हम लोग आते हैं, आज जज्बा लेके चले जाते हैं, एक होंगे काम करेंगे, एक होंगे काम करेंगे, चलिए एक होंगे काम नहीं कर सकते, आप अकेले अपनी जगह पे जो कर सकते करिए। इफ यू कैन नॉट मेक अ डिफरेंस टू द एंटायर वर्ल्ड, एटलीस्ट मेक अ डिफरेंस इन वन पर्सन्स लाइफ। दिस इज अ रिक्वेस्ट, if this can be done, I think we will make a change, we will make an impact on the society. First thing is we need to be one. हमारे घर में क्या problems नहीं होते हैं, हमारे घर में क्या division नहीं होता है, difference of opinion नहीं होता है, हर जगह होता है, लेकिन हम adjust करते हैं, बहुत सारी चीजों को ignore करते हैं, accept करते हैं। Why can't we ignore and accept the person as he is and work for only good? That's a request. Thank you so much. Allah Hafiz. Dua mein yaad rakhiye. आज के इस प्रोग्राम में मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बॉयज की जानिब से आता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ आप लोग इस प्रोग्राम में आए। जगह छोटी हो गई, उसकी वजह ये रही कि लोगों ने रिस्पॉन्स बहुत देर से दिया, और जब वो है हम लोग ये इसको डिसाइड कर रहे थे, निज़ाम जब डिसाइड कर रहे थे तो उस वक्त 30-40 लोगों ने रिस्पॉन्स दिया। अब लास्ट मोमेंट में जब लोगों ने रिस्पॉन्स दिया तो कोई जगह नहीं मिल पाई और उसकी वजह से ये जगह हम लोगों को लेनी पड़ी। तो अगली बार से दरख्वास्त ये है कि
आप लोग प्रॉपर रिस्पांस दें ताकि अच्छे तरह से इस प्रोग्राम को कराया जा सके। दूसरी बात यह है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ओल्ड बॉयज की एक ऑफिस जो ली गई थी उसका तकरीबन 24 लाख रुपया का उसका पेमेंट देना था। एसोसिएशन ने जो पिछले बार प्रोग्राम कराया उसमें 82,000 रुपए का डिफिसिट आया था जिसको एसोसिएशन ने बियर किया। उसके पहले जो प्रोग्राम हुआ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ओल्ड बॉयज एसोसिएशन का उसमें 32,000 या 34,000 रुपए का डिफिसिट आया। तो हर बार एसोसिएशन को ये प्रोग्राम का जो डिफिसिट आता है उसको बियर करना मुमकिन नहीं है। एसोसिएशन के पास जो फंड था 15 लाख रुपए का तकरीबन वो फंड शमशाद भाई के इसमें रेज किया गया। वो 15 लाख रुपए फंड रेज हुआ जो एसोसिएशन के ऑफिस के लिए एज एडवांस दिया गया उसमें भी अभी 9 लाख रुपए का पेमेंट ड्यू है। तीसरी बात यह कि जब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पिछले बार मीटिंग में तय हुआ कि कोचिंग कराई जाए जो बच्चे 11th में जाना चाहते हैं तो उसके लिए जब हम लोगों ने किया तो किसी आदमी ने कोई रिस्पांस नहीं दिया। अभी समीना ने एक बात कही कि इंडिविजुअली तौर पर भी लोग कर सकते हैं, अपनी अपनी कोशिश कीजिए, कोई जरूरी नहीं है कि सब मिलकर के कोशिश करें, कुछ इंडिविजुअली भी आगे आएंगे तो हालात बदलेंगे। तो उसमें कोचिंग में अमीना मेहताब के पास भी हम लोग गए थे, उसने बेचारे ने बहुत कोऑपरेट भी किया लेकिन कोई बच्चे यहाँ टर्न अप नहीं हुए और जो कोचिंग करने के अखराजात आ रहे थे वो अखराजात इतने थे कि वो फ्रूटफुल नहीं था, वो कोचिंग करना मुनासिब नहीं था। उसके बाद हम लोगों ने मामून भाई को कॉन्टेक्ट किया और मामून भाई ने काफ़ी कोऑपरेट किया और वहाँ कोचिंग चलाई गई। तकरीबन 59 बच्चे थे कोचिंग में जिसमें 3 ही बच्चे कम्प्लीट कर पाए, रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं हुआ लेकिन फैकल्टी के तौर पर मामून भाई ने काफ़ी कोऑपरेट किया हम लोगों को। और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ओल्ड बॉयज की तरफ से हम लोगों ने किताब और लॉजिस्टिक सपोर्ट जो देना था वो दिया और 3 बच्चों ने कम्प्लीट किया। इस बार फिर इंशाल्लाह कोशिश की जा रही है और हम उम्मीद करेंगे कि आप लोग भी उसमें कम से कम जो आप लोग व्हाट्सएप पे इतना मैसेजेस आता है उसमें किसी ने कभी नहीं पूछा कि वकार भाई ये जो एमयू कोचिंग चल रही थी उसका क्या रिजल्ट है। हमने उस पर लिखा भी कि कोचिंग चल रही है लेकिन एक भी उससे रिलेटेड कोई मैसेज उस पर नहीं आया। कितने मैसेज हदीस और कितना आप लोग पढ़ा देते हैं उस पर लेकिन इससे रिलेटेड कोई मैसेज नहीं आया, समझा। तो हम लोग मिल के कोशिश करें, ये बात सही बोली समीना ने। तो एक मीटिंग हमें आप लोग से दरखास्त है कि जो जो लोग इंटरेस्टेड थे जरूर आए मीटिंग में ताकि मीटिंग में कुछ हम लोग कॉन्क्रीट कर सके। और ऑफिस के सिलसिले से शमशाद भाई लीडरशिप को चल रहा था काम, उसमें साकिब थे और निजाम और 4-5 लोग थे, उसमें 25,000 रुपए करके दिया गया था, काफी लोगों ने उसमें कोऑपरेट किया, 15 लाख रुपए का हुआ, अभी भी 9 लाख रुपए बाकी। एक बात और मैं कहना चाहूंगा कि भीड़ ज्यादा है तो पहले लेडीज को जो है आप लोग खाना खाने दीजिएगा, जेंट्स लोग इंतजार करें, पहले उन लोगों को जाने दीजिएगा, फिर आने के बाद जब खाने की कमी तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, पहले जो लेडीज हैं उनको खाना खिलाएं। शुक्रिया। 2-4 मिनट के लिए खाना पीना छोड़ दें तो यूनिवर्सिटी का राना हो जाए, उसके बाद फिर डिनर होगा और इस बार फिर मैं कहूँगा।